सो फ्रेंड्स, आप लोग देख रहे हो शॉर्ट गुरुजी और हमारे पास में आ गया है इन्फिनिक्स नोट 12 5G। तो गाइज यार, अगर हम प्रोसेसर देखते हैं तो डायमंड सिटी 1100 का प्रोसेसर मिलेगा। तो 5G की कनेक्टिविटी के साथ में आता है। 5000 mAh का बैटरी मिलेगा। तो बॉक्स के अंदर आपको 45 वाट का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है। 6.52 इंच का कलर एमोलेड स्क्रीन मिलता है 90 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ में। एंड गाइज यार, फ्रंट साइड में 13 MP का कैमरा मिल जाएगा पंच होल के साथ। तो आप लोग देख सकते हो फ्रंट कैमरा काफ़ी शानदार मिल जाएगा। पीछे की तरफ में ट्रिपल रियर कैमरा मिलेगा 64+8+5 MP का ट्रिपल रियर कैमरा। साइड फिंगरप्रिंट और सारे तरह के आपको सेंसर्स देखने को मिल जाता है। एंड गाइज यार, प्रोसेसर काफ़ी शानदार मिलता है, बैटरी भी काफ़ी शानदार, डिस्प्ले भी काफ़ी शानदार। तो गेमिंग के लिए काफ़ी सही स्मार्टफोन होने वाला है। 6GB का रैम 128GB का स्टोरेज के साथ एक ही वेरिएंट आता है जिसका प्राइस होगा 18,000 और ये मार्च के फर्स्ट वीक तक इंडिया में लॉन्च होगा। सो गाइज यार, वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद। ऐसे इस चैनल पर हम वीडियो लाते